Hi everyone, so now we are done with the composition, organization and how the systems of election takes place for the lower houses and the remaining things for the upper houses also. Now what we have to focus on, how the sequence in the constitution goes ahead, which is about the duration of both the houses, okay? In parliament also and state legislature also. So if you notice here, duration of house of parliament, ठीक है, हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट, सो इट इज़ आर्टिकल 83 एंड फॉर द स्टेट ड्यूरेशन ऑफ स्टेट लेजिस्लेचर्स आर्टिकल 172. सो फर्स्टली तो यू हैव टू रिमेंबर दैट इफ यू टॉक अबाउट द पार्लियामेंट, सो वॉट आर द हाउसेज इन पार्लियामेंट, राज्यसभा एंड लोकसभा, इनका ड्यूरेशन हमें देखना है एंड वेयर इट इज़ गिवेन, it is given in article 83. And then you have the state legislature, so you have legislative assembly in all the states and legislative council in few of the states, but hum dono ke hisab se hi samjhenge. So inka duration hame dekhna hai and it is given in your article number 172. Now you have to understand that definitely Lok Sabha and Legislative Assembly, many things would be corresponding to each other, similar, and Raj Sabha and Legislative Council. So what we start with is duration of Raj Sabha, which is given in Article 83 Clause 1, and Legislative Council, which is given in Article 172 Clause 2, so that we have the common things together. For the upper house first and then we'll see the similar thing for the lower house. Ab duration samajhne ke liye, let's go to the constitution. The first thing it is telling that the council, you have to again remember, I will be using Lok Sabha and Rajya Sabha for the convenience, but you need to remember that the constitution uses Council of States and House of People. Theek hai? So Council of State shall not be subject to dissolution. Dissolve hona. Although, see, these are the terminologies that we'll be seeing in just a couple of more lectures later. Okay, you have all those terminologies like summon, prorogue, dissolve, etc. But dissolve, abhi aap samjhenge, it's like complete end to that house. Okay, just for the timing, understand this. So it is telling it will not be subject to dissolution. So firstly, Rajya Sabha ke liye, you are seeing no dissolution, no complete end, which means it is going to continue. ठीक है, अब सेम चीज़ देखते हैं स्टेट लेजिस्लेचर में क्या लिखा हुआ है. लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए इट विल नॉट बी सब्जेक्ट टू डिसोल्यूशन, सो दिस इज़ अ कॉमन पॉइंट फॉर बोथ ऑफ देम. देन राज्यसभा के लिए नेक्स्ट चीज़ क्या लिखी हुई है, बट एज नियरली एज पॉसिबल 1/3 ऑफ द मेम्बर्स देयरफॉर शैल रिटायर as soon as may be on the expiration of every second year in accordance with the provisions made by parliament. Now see, have they given any total number of years that this is the number of years that Rajya Sabha will survive for? No. Why? Because it is never going to be dissolved, it is never going to be end. So ek fixed tenure inhone kuch nahi diya hua hai. The only thing constitution is telling that 1/3 of the members possibly should retire every second year, like on the expiration of every second year. So after the completion of every 2 years, 1/3 of member should retire. And how it should happen? The provisions should be made by parliament. So let us write this. Firstly, let us see for the state also, because for it is common only, so we'll write the same thing. And nearly as possible, 1/3 of the member shall retire on the expiration of every second year in accordance with the provisions made by parliament by law. So it is same for both of them. So one thing that the constitution is telling that no dissolution will happen, and second thing it is telling for both of them, okay, it is for both of them that 1/3 member to retire on completion of every 2 years, ठीक है, and it will be done in accordance of the provisions made by parliament by law. Constitution is only telling this much, but there will be certain inferences also. Now that the constitution has said this,
So you need to understand that it also means that if there is no dissolution, it means that they both are the continuing chamber. मतलब ये तो कंटिन्यू होते रहेंगे क्योंकि कोई डिसोल्यूशन है नहीं, कोई परमानेंट एंड नहीं है. सिर्फ 1/3 मेंबर्स रिटायर होंगे हर दो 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 साल पे, विच मीन्स 2/3 मेंबर विल स्टिल कंटिन्यू एवरी टाइम. ठीक है, एंड इफ समथिंग इज़ अ कंटिन्यूइंग चैम्बर विच ऑल्सो मीन्स इट इज़ अ परमानेंट बॉडी बिकॉज वी आर नॉट डिसॉल्विंग इट. ठीक है, अब क्वेश्चन विल बी कि वेन द मेंबर्स वुड रिटायर देयर सीट्स ऑल्सो नीड टू बी फुलफिल्ड, अदरवाइज द टोटल नंबर विल नॉट बी सेम. ठीक है, तो जो रिटायरिंग मेंबर्स हैं उनके सीट्स कैसे फुलफिल होंगे? उनके सीट्स को फुलफिल करने के लिए वी विल नीड फ्रेश इलेक्शंस. डेफिनेटली इनडायरेक्ट इलेक्शंस ओनली विल हैपन. ठीक है, और फिर जहाँ पर इलेक्शन या नॉमिनेशन की ज़रूरत है उसके अकॉर्डिंग एंड नॉमिनेशंस. नाउ यू नो कि नॉमिनेटेड मेंबर्स जो होते हैं वो राज्यसभा के लिए प्रेसिडेंट एंड लोग लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए गवर्नर. सो एनी नॉमिनेशंस कुड ऑल्सो हैपन. दिस विल हैपन. नाउ व्हेन द फ्रेश इलेक्शंस और नॉमिनेशंस विल हैपन और व्हेन द सीट्स विल बी फिल्ड एट बिगनिंग ऑफ एवरी थर्ड ईयर, बिकॉज एट द एंड ऑफ एवरी टू ईयर्स द मेंबर्स रिटायर. सो एट द बिगनिंग ऑफ एवरी थर्ड ईयर सो यू विल कीप नोटिसिंग कि आपको बीच बीच में राज्यसभा के इलेक्शंस के खबर मिलती होंगी, है ना. बीच बीच अभी कुछ टाइम पहले भी हुआ था, दैट इज़ अ रीज़न. लोकसभा काल 5 साल पे होता है एंड विल सी दैट ऑल्सो इन द कमिंग मिनट्स, बट फॉर देम इट इज़ लाइक एवरी थर्ड ईयर के स्टार्टिंग में यू विल हैव टू हैव द इलेक्शंस टू फुलफिल दोज सीट्स ऑफ विच द मेंबर्स हैव रिटायर्ड. नाउ दीज रिटायरिंग मेंबर्स वंस दे रिटायर आर दे अलाउड फॉर री इलेक्शन ऑल्सो और रीनॉमिनेशन ऑल्सो? एक्चुअली येस. सो जो रिटायर्ड मेंबर्स होते हैं दे कैन बी री इलेक्टेड एंड री नॉमिनेटेड ऑल्सो एनी नंबर ऑफ टाइम्स. ठीक है, तो सेम मेंबर्स बार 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 आ सकते हैं अगर उनको दोबारा इलेक्ट या नॉमिनेट किया जाए. अनदर थिंग दैट यू विल नोटिस दैट द टर्म ऑफ राज्यसभा और लेजिस्लेटिव काउंसिल के जो मेंबर्स हैं, टर्म इज़ नॉट फिक्स्ड बाय कॉन्स्टिट्यूशन. ओनली इट इज़ टेलिंग दैट 1/3 ऑफ द मेंबर शैल रिटायर. ठीक है, एंड कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या बोला है कि वी आर लीविंग इट टू पार्लियामेंट. कहा गया है ना दैट एवरीथिंग हैज़ टू हैपन विथ रिस्पेक्ट टू द प्रोविजन्स जो कि पार्लियामेंट बाई लॉ बनाएगी. तो कॉन्स्टिट्यूशन ने फिक्स नहीं करा है, पार्लियामेंट पर छोड़ दिया. अब पार्लियामेंट पे छोड़ दिया, सो व्हाट द पार्लियामेंट डिड जब उन्होंने रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट बनाया 1951. ठीक है, वी विल सी दैट इन द टॉपिक ऑफ इलेक्शन इन डिटेल. इट कंसिस्ट एक्चुअली ऑफ एन नंबर ऑफ प्रोविजंस रिलेटेड टू एन नंबर ऑफ डिफरेंट टॉपिक्स, बट विद दिस रिस्पेक्ट. सो इन दिस एक्ट, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951, द पार्लियामेंट फिक्स्ड द टर्म ऑफ राज्यसभा या लेजिस्लेटिव काउंसिल मेंबर्स टू 6 years. ठीक है, हाउ एवर बिफोर इट ऑल्सो लेट्स से इफ द प्रेसिडेंट वॉन्ट टू कर्टेल द टर्म. एक्चुअली दिस वॉज मोस्टली विथ रिस्पेक्ट टू द फर्स्ट इलेक्शंस दैट हैपन. सी, पहली बार जो राज्यसभा बैठी ना 1952 में बैठी. ठीक है, 1952 में बैठी, द 3rd of April 1952 व्हेन इट वाज कॉन्स्टिट्यूटेड एंड द फर्स्ट सिटिंग हैपेंड इन ऑन 13th of May 1952. अब क्या हुआ, 2 साल में रिटायरमेंट होना था, 1954 में रिटायरमेंट होना था. ठीक है, तो फर्स्ट बार के लिए बोला गया कि कैसे करेंगे रिटायरमेंट, तो क्या बोला गया दैट प्रेसिडेंट कुड कर्टेल द टर्म ऑफ सर्टेन मेंबर्स इन फर्स्ट राज्यसभा सिटिंग. और वहाँ पे फर्स्ट राज्यसभा सिटिंग का जब कर्टेलमेंट होना था, रिटायरमेंट होना था, तो लॉटरी सिस्टम किया गया. ठीक है, इन जिनका नाम आया दे गॉट रिटायर्ड बिकॉज 1/3 मेंबर्स के रिटायरमेंट की बात की गई थी, सो अकॉर्डिंगली इट हैपन्ड. अब ये आपको समझना है
कि ये सारी चीज़ें जो हुई हैं ये भी एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से हुआ जो इनके टर्म ऑफ ऑफिस के लिए डिटरमाइन किया जाता है. सो दैट वाज मेड बाय द प्रेसिडेंट, दैट वाज नेम्ड एज काउंसिल ऑफ स्टेट्स टर्म ऑफ ऑफिस ऑफ मेंबर ऑर्डर, ठीक है, 1952 में. वाई? बिकॉज द प्रेसिडेंट हैज़ गॉट द पावर फ्रॉम दिस रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट अकॉर्डिंगली टू डिसाइड ऑन द टर्म ऑफ द मेंबर्स. सो अभी के लिए आपको बस याद रखना है दैट टर्म इज 6 ईयर्स, बट 6 ईयर्स इज नॉट इन द कॉन्स्टिट्यूशन. दिस 6 ईयर्स इज गिवन बाई द पार्लियामेंट थ्रू दिस RPA, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट. एंड दिस पावर गिवन टू द पार्लियामेंट हैज़ बीन कन्फर्ड बाई द कॉन्स्टिट्यूशन. ओके, दिस इज फॉर द ड्यूरेशन ऑफ राज्यसभा एंड लेजिस्लेटिव काउंसिल. नाउ वी विल सी द ड्यूरेशन ऑफ लोकसभा एंड लेजिस्लेटिव असेंबली. लोकसभा के लिए ड्यूरेशन दिया हुआ है आर्टिकल 83 में ही. सेम आर्टिकल इज देयर बट क्लॉजेज आर डिफरेंट, एंड हियर इट इज़ आर्टिकल 172(1). सो यू सी आर्टिकल 83 क्लॉज 2 इज़ फॉर लोकसभा एंड आर्टिकल 172 क्लॉज 1 इज़ फॉर लेजिस्लेटिव असेंबली. वॉट इट इज़ टेलिंग, द हाउस ऑफ द पीपल अनलेस सूनर डिजॉल्व्ड, मतलब सूनर डिजॉल्व होने के भी प्रोविजन्स तो हैं, ठीक है, बट इफ़ इट इज़ नॉट डिजॉल्व एनी टाइम सूनर, एंड हाउ इट हैपन्स विल सी दैट लेटर, बट इफ़ इट इज़ नॉट डिजॉल्व सूनर देन इट शैल कंटिन्यू फॉर 5 ईयर्स. तो इतना तो क्लियर हो रहा है कि 5 ईयर्स इज़ द फिक्स टर्म जो दिया गया है इन द नॉर्मल सिचुएशंस फ्रॉम द डेट अपॉइंटेड फॉर इट्स फर्स्ट मीटिंग. तो वो 5 ईयर्स कब से काउंट होगा? जब उनकी फर्स्ट मीटिंग होगी, एंड नो लॉन्गर, उससे लंबा वो नहीं चलेंगे. एंड द एक्सपायरेशन ऑफ द सेट पीरियड ऑफ 5 ईयर्स शैल ऑपरेट एज डिसोल्यूशन ऑफ द हाउस. और जब वो 5 ईयर्स एक्सपायर हो जाएगा टाइम, इट विल बी कंसिडर्ड एज डिसोल्यूशन. वी विल गो टू इट लेटर, फर्स्ट फोकस ऑन दिस पॉइंट. सिमिलरली फॉर दिस, एवरी लेजिस्लेटिव असेंबली ऑफ द स्टेट अनलेस सूनर डिजॉल्व शैल कंटिन्यू फॉर 5 ईयर्स फ्रॉम द डेट अपॉइंटेड फॉर द फर्स्ट मीटिंग एंड नो लॉन्गर, एंड द एक्सपायरेशन विल कॉल्ड एज द डिसोल्यूशन. सो हमने क्या देखा, द फर्स्ट पॉइंट इट इज टेलिंग दैट अनलेस सूनर डिजॉल्व, विच मीन्स देर इज अ प्रोविजन ऑफ सूनर डिजॉल्वमेंट ऑल्सो, बट इफ नॉट डिजॉल्व अर्लियर देन द टर्म हियर इज 5 ईयर, एंड फॉर राज्यसभा एंड काउंसिल इट वॉज 6 ईयर्स. सो टर्म इज 5 ईयर्स, एंड वंस इट इज कम्प्लीटेड इट विल बी कंसिडर्ड एज डिसोल्यूशन. ठीक है, अब बात करते हैं इसके आगे. प्रोवाइडेड दैट द सेड पीरियड मे वाइल अ प्रोक्लेमेशन ऑफ एन इमरजेंसीज इन ऑपरेशन बी एक्सटेंडेड बाई पार्लियामेंट बाई लॉ फॉर अ पीरियड नॉट एक्सीडिंग 1 ईयर. नाउ प्लीज अंडरस्टैंड हाउ दिस हैपन्स अनलेस सूनर डिजॉल्व. यू हैव सीन इन द केस ऑफ एग्जीक्यूटिव एंड वी वर डूइंग काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स और ये सब जब हमने पढ़ा था तो हमने देखा था पीएम के हाथ में भी पावर है और उधर सीएम के हाथ में भी पावर है, दैट द एग्जीक्यूटिव कैन ऑल्सो लेट द लेजिस्लेचर डिजॉल्व. जैसे लेजिस्लेचर एग्जीक्यूटिव को इफेक्ट करता है, एग्जीक्यूटिव ऑल्सो इफेक्ट्स लेजिस्लेचर. सो सूनर डिसोल्यूशन कैन हैपन दैट वे. नॉर्मल टेन्योर इज 5 ईयर्स, बट कैन इट बी एक्सटेंडेड? इन नॉर्मल सिचुएशंस द टेन्योर कैन नॉट बी एक्सटेंडेड, इट इज 5 ईयर ओनली. बट इफ देयर इज एमरजेंसी गोइंग ऑन, एंड डिटेल्स ऑफ एमरजेंसी विल सी व्हेन वी डू दैट टॉपिक, व्हेन देयर इज प्रोक्लेमेशन ऑफ एन एमरजेंसी इन ऑपरेशन देन इट कैन बी एक्सटेंडेड, एंड एक्सटेंडिंग अथॉरिटी इज हुम? पार्लियामेंट, ठीक है, बाई लॉ. कितना अभी आएंगे, बट कैन बी एक्सटेंडेड बाई पार्लियामेंट. सिमिलर प्रोवाइडेड एट द सेट पीरियड में वाइल अ प्रोक्लेमेशन ऑफ एमरजेंसीज इन ऑपरेशन बी एक्सटेंडेड बाई पार्लियामेंट बाई लॉ. ठीक है, तो फर्स्टली तो विल राइट दिस एक्सटेंशन ऑफ 5 ईयर ओनली ड्यूरिंग प्रोक्लेमेशन ऑफ एमरजेंसी, एंड दिस एक्सटेंशन कैन हैपन बाय पार्लियामेंट, डेफिनेटली बाय लॉ. नाउ फॉर हाउ मच टाइम दे कैन एक्सटेंड, सो इट इज़ गिवन फॉर अ पीरियड नॉट एक्सीडिंग 1 ईयर एट अ टाइम. तो एक बार में 1 साल तक ही एक्सटेंड कर सकते हैं,
बट दिस कैन बी डन एन नंबर ऑफ टाइम्स. एक बार में किया, फिर और किया, फिर और किया. दिस कैन हैपन फॉर एन नंबर ऑफ टाइम्स, बट वंस इट कैन डन ओनली फॉर 1 ईयर. सो सेम थिंग इज हियर, नॉट एक्सीडिंग 1 ईयर एट अ टाइम. सो बाय पार्लियामेंट इट कैन हैपन 1 ईयर एट अ टाइम, बट इट कैन हैपन फॉर एनी नंबर ऑफ टाइम्स. एंड इफ़ वी सी अ प्रीवियस एग्जाम्पल, इट हैज़ एक्चुअली हैपन्ड. हाउ इट हैपन्ड, वही ड्यूरिंग एमरजेंसी जब लगी थी तो क्या हुआ, 1976 से लेके एक साल तक, 77 तक इसको एक्सटेंड किया गया लोकसभा को. देन फर्दर इट वॉज गिवन दैट वी विल एक्सटेंड इट फर्दर टू 78, वन मोर ईयर. ठीक है, एक्ट्स पास किए गए 76 से 77, देन 77 से 78, बट इन 77 ओनली इट गॉट डिजॉल्व्ड मिड वे. बट उस टाइम पर इट वॉज एक्सटेंडेड फॉर 5 ईयर 10 मंथ्स एंड 6 डेज, वैन इट वॉज सपोज टू एंड इन 1976 ओनली, बट इट गॉट फर्दर एक्सटेंडेड. तो ये थोड़ा एक्स्ट्रा एक्सटेंशन ऐसा हुआ है. ठीक है, जस्ट 76 से 77 एंड देन 78 तक होना था, बट गॉट डिजॉल्व इन मिडवे. अनदर थिंग इट इज टेलिंग दैट एंड नॉट एक्सीडिंग इन एनी केस beyond a period of 6 months after the proclamation has ceased to operate. Same thing is given here, not extending beyond 6 months if the proclamation ceases to operate. What does that mean? जब तक emergency चल रही है, ठीक है, तब तक तो one year करके it can be extended. But when it ceases to operate, when the emergency it's over, within that period इट कैन ओनली बी एक्सटेंडेड फॉर 6 मंथ्स. ठीक है, बियॉन्ड दैट इट कैन नॉट बी डन. वाइल द इमरजेंसी इज इन प्रोक्लेमेशन, वाइल इट इज कंटिन्यूइंग, देन 1 ईयर करके इट कैन बी एक्सटेंडेड. बट वंस द इमरजेंसी इज ओवर, देन इट कैन ओनली बी एक्सटेंडेड फॉर 6 मंथ्स आफ्टर द इमरजेंसी सीजेस टू ऑपरेट. दिस इज फॉर बोथ ऑफ देम. सो वाइल वी आर गिविंग अ फिक्स टेन्योर टू इट, यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट इट इज not a continuing chamber. So it is not permanent, it is temporary in nature. 5 year is the normal tenure or term, and then after this automatic dissolution can happen, and before also sooner dissolution can happen, either by president or governor. We have seen this already in the powers of president and governor, that earlier they can dissolve. Definitely POM, COM के एडवाइज़र ये सब से तो हो गई, बट दैट कुड बी डन एंड दैट के नॉट बी चैलेंज इन द कोर्ट ऑफ लॉ. ओके, सो दिस इज़ ऑल अबाउट द ड्यूरेशन ऑफ बोथ द हाउसेज, अपर एंड द लोअर, फॉर बोथ पार्लियामेंट एंड स्टेट लेजिस्लेचर. अंडरस्टैंड अबाउट द सिमिलैरिटीज, थिंग्स वुड बी ईजियर फॉर यू. लाइक यू डू द डिटेल्स वंस एंड यू कवर इट फॉर बोथ ऑफ देम. दैट इज़ अ होल पॉइंट ऑफ डूइंग थिंग्स टुगेदर. नाउ आई विल मीट यू इन द नेक्स्ट वीडियो विद द नेक्स्ट टॉपिक. थैंक यू, बाय बाय.